मुझे किसी ने बड़ा अच्छा टोटका बताया था, जो नॉर्मल टीस्पून चम्मच है उसको हल्का सा चूल्हे पे गरम कर लिया तो वो गरम हो गया। उसके बाद अदरक को लेके आधा किया, उसको कचोके लगाया और उसके अंदर से ना रस टपका लिया। ये हमने भी रस टपका के वो आ गया टीस्पून पे, जो कि ऑलरेडी गरम था। उसके अंदर जरा सी काली मिर्च, जरा सा शहद मिलाया और वो बिल्कुल जो छोटा बच्चा इन्फेंट उसको हमने पिला दिया। तो उससे वो खांसता था, 3 वॉमिट में सारी निकल जाती थी। बाहर।